सोचता है, पहले दिन के बाद या दिन
इंसान के अंदर जवानी की हिस चाहिए, फिर एक इंसान बल्कि कायदा से ताल्लुक छोड़ पाता है और अपनी शख्सियत को भी बर्दाश्त कर पाता है। मैंने घर में थोड़ा सा लाल है, दोनों बच्चों को कॉपी के पास ले गया, बेटा ये देखो नई कॉपियां निकल रही है, ये देखो ये फल लगाने फूल लगा दिए है, अब ये फल बढ़ाना शुरू हो गया है। उन तजर्बा का नतीजा मैं एक दिन स्कूल ड्रॉप पर भी जाता हूँ, गड्ढा छिप जाती है और बारिश का माहौल बन जाता है। बेटी मेरी कहती है पापा मुझे लगता है कि अल्लाह ताला को गुस्सा आ गया है, उसने सजा देने का फैसला कर लिया है। मैं कहता क्यों, किसका नहीं बिठा है, खौफ आ रहा है। मैं बेटा हो सकता है ऐसा हो, तो साथ बेटा मैं बैठा हुआ था, वो कहता है नहीं नहीं ये मुझे लगता है कि पेड़ों को छोटा भीषण देखकर तो पेड़ में चढ़ गया था दिख जाए। वो देखो शहर नजर आ रहा है पेड़ का, उसको प्यास लग गई है, उसने दुआ की तो अल्लाह ताला ने उसकी दुआ सुन लिया, बारिश ले गया। मेरा रोल एज चेयरमैन सीनियर स्टडी सेंटर
کے بعد بیٹھنے کا کوئی جس میں اعتراف ہی نہیں. آج ہماری سوسائٹی یا ہمارا ملک جس جگہ پہ کھڑا ہے اگر اس کو دیکھیں تو اس میں ایک چیز کی کمی ہے اور وہ ہے ریسرچ. بین اسٹوڈنٹس بین پروفیشنلس بہت سارے کتابیں پڑھتے ہیں بہت سارے ڈپلوماز کرتے ہیں بہت سارے ڈگریز دیتے ہیں لیکن وہ شاید اس وہ کی حد تک محدود ہو جاتا ہے. اس سے زیادہ جو ایک سوچ آنی چاہیے جو ایک کیوریٹیو مائنڈ جو ایک ریکوائرمنٹ آگے بڑھنے کی وہ ایلیمنٹ شاید ہمارے تمام انسٹیٹیوشن میں مسنگ ہے. یہ اس کے ڈائریکشن میں بہت ہی بہترین کاوش ہے اور میں وائس چیئرمین صاحب خاص طور پہ ڈی سی صاحب کو بہت بہت مبارکباد پیش کرتا ہوں کیونکہ یہ بہت ہی یونیک انیشیٹو ہے. جب یہ ہمارا ریسرچ سینٹر لائبریری کی فارم میں ہوگا جہاں کیمپس ہوں گے ہائی اسپیڈ انٹرنیٹ کی فیسلٹی اویلیبل ہوگی اسٹوڈنٹ کین کم اوور دیئر سی اینڈ ریسرچ اینڈ ڈفرنٹ ود دا ہائی پروفیشنل فیکلٹی اوور دیئر دیٹ ول بی پرووائڈیڈ بائی دا یونیورسٹی. دس از دا بیسٹ کائنڈ آف کمبینیشن اینڈ آئی ہوپ آج جو المیہ ہماری سوسائٹی یہ ہم جو بات کرتے ہیں دہشت گردی جو ہم ریپیٹڈ وزٹ کرتے ہیں آپ کے اسکولوں میں کالجوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے اسکول کالجز کی دیواروں کے اوپر تارے ہیں ہمارے گھر میں کھڑے ہیں یہ ساری ٹالرنس کی وجہ ہے. یہ سلیپرس ایک ٹالرنس ہی ایک شاخ ہے اس کا ایک پودا ہے. یہ چیزیں اس وقت ہی ختم ہوگی کہ جب ہم ایز اے نیشن سمجھیں گے کہ اسلام کی تعلیمات کیا ہیں اور جو سب سے یہ اس یونیورسٹی کے ساتھ کر رہے ہیں. اگر کسی اور انسٹیٹیوشن کے ساتھ ہوتا تو اتنا فروٹفل کبھی نہیں نہ ہوتا کیونکہ جیسے ابھی بتا رہے تھے اس یونیورسٹی نے مائیں بہنیں بیٹیاں پیدا کر کے جنہوں نے پورے گھر کو سنبھالا ہے. تو میرا خیال ہے کہ میرے لیے بہت ہی آج خوشی کا دن ہے ڈی پی سی او اور چیئرمین آف سی ایس آئی سینٹر آپ اس ایم او یو کے سائن ہوئے ہیں اور ان شاء اللہ جہاں بھی ہماری یونیورسٹی کی ویژن ہے ویمن ایمپاورمنٹ تھرو کوالٹی ہائر ایجوکیشن.
future needs, especially for the transformation of society to a patriotic, productive, tolerant, and cooperative society. This is the mission statement of GCIM University Sialkot. Dear guests, dear faculty members, dear students, universities ke kuch function hote hain. University ka function, sabse pehla function hai dissemination of knowledge, jo ki hum undergraduates ko education dete hain, kitabein padhate hain, knowledge sikhate hain. Second function universities ka hai preservation of knowledge, jo hum expect karte hain to establish good libraries and write books for the preservation of knowledge. The third important function of the university is creation of knowledge. Creation of knowledge through research and development, jo ke khana tarah mein karenge. Aur chautha aur most important function jo ke aam taur par overlook kiya ja raha hai, that is community service. Community service bhi ek bahut hi important university ka function hai. पाकिस्तानी यूनिवर्सिटीज ओवरलुक कर रही हैं. बहुत बड़ी यूनिवर्सिटीज हैं, रिसर्च कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, पब्लिकेशन प्रोड्यूस कर रहे हैं, लेकिन मेरा उन यूनिवर्सिटीज में भी उनसे भी ये सवाल है कि उन्होंने कम्युनिटी सर्विस क्या है. अब तक 400-500 पब्लिकेशन गए लोगों की एवरेज, लेकिन कम्युनिटी सर्विस की तरफ हम कभी नहीं आए. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. उसके बगैर डेसिमिनेशन ऑफ नॉलेज में सबसे पहले और कभी मैं इसको थोड़ा टच करूँगी, वैसे मुझे मौका मिला तो मैं अपने फैकल्टी और स्टूडेंट्स के साथ ये डिस्कस करूँगी. डेसिमिनेशन ऑफ नॉलेज में नॉलेज हमारे पास अवेलेबल है, पहले इतना अवेलेबल नहीं था, अब हमारे पास नॉलेज भी बहुत बड़े बड़े अवेलेबल है. लेकिन नॉलेज डेसिमिनेशन में हम फैकल्टी मेम्बर्स का काम ये है कि हम अपने आप को अपडेट रखें. ये ना हो कि 1970 में पता चल चुका है 1970s में एटम इज नॉट द स्मॉलेस्ट पार्टिकल और हम अभी तक एटम को स्मॉलेस्ट पार्टिकल बनाते हैं. सो हमें अपने आप को अपडेट करना है. उस वक्त 1970s में अपडेशन के मौके नहीं थे, अब हैं. अब तो वाकई हैं, अब सब कुछ है. इसलिए अपना नॉलेज अपडेट रखना हमारी जिम्मेदारी है. नंबर दो, प्रिजर्वेशन ऑफ नॉलेज. लाइब्रेरी हम अपडेट कर रहे हैं, आपका फर्ज बनता है. आप आर्टिकल्स लिखते हैं कम्युनिटी सर्विस के मुताबिक, सोशल साइंसेज के मुताबिक, रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर आ रहे हैं. तो रिसर्च एंड डेवलपमेंट कभी भी आइसोलेशन में नहीं हो सकती. जैसा कि मैंने आपको अपने मिशन स्टेटमेंट में इसलिए बढ़कर बताई कि हमें पता होना चाहिए कि हम करने क्या जा रहे हैं. We want to produce highly skilled human workforce for the transformation of society, a patriotic. Patriotic is very important for me. ये सिर्फ ये नहीं है कि हम चलाने पड़ने विरुद्ध करने, हमें एक्चुअली पेट्रियाटिक होना है. और उसके लिए फैकल्टी मेम्बर्स ने अपना रोल प्ले करना है. और हम नहीं करेंगे तो पेट्रियाटिक और विमेन फैकल्टी मेम्बर और विमेन इंस्टीट्यूशन से ही पेट्रियाटिज्म जो है वो उठेगी, क्योंकि हम अपने करने पसंद को प्रदर्शित करें. हम पेट्रियाटिक होंगे तो हम पेट्रियाटिक बनाएंगे. हम अपने बच्चों को, अपने छोटे बहन भाइयों को, हम अपनी नस्लों को पेट्रियाटिक हम बना सकते हैं. सो पेट्रियाटिक प्रोडक्टिव. हम प्रोडक्टिव होंगे तो हम प्रोडक्टिव चिल्ड्रन प्रोड्यूस करेंगे. पेट्रियाटिक प्रोडक्टिव टॉलरेंट. हमारे में प्रॉब्लम्स होगी यानी हम अपने अंदर प्रॉब्लम्स क्रिएट करेंगे तो हम दूसरों को टॉलरेट करेंगे, दूसरों का पॉइंट ऑफ व्यू सुनेंगे, समझेंगे, पॉजिटिव लेंगे, तो हम दूसरों में प्रॉब्लम्स क्रिएट करने के काबिल होंगे. एंड हाईली स्किल्ड, इंशाल्लाह जिस फील्ड में आप काम कर रहे हैं, जिस भी फील्ड में हो, हमें अपनी स्किल्स जो हैं वो शो करनी है. एंड हैव टू ट्रांसफॉर्म द सोसाइटी. उनके तमाम तर फोर्सेज के साथ एक बड़ी इंपॉर्टेंट फोर्स का इधर फुटबॉल है और
Okay.
आपकी गैम फर्टाइल है, जमीन फर्टाइल है, सो बी पॉजिटिव, अपने आप को तजस्सुस से निकाल के अल्लाह तआला को कहना है कि बहुत तजस्सुस दूसरों के बारे में ना करो, उस तजस्सुस वाली एटमोसफियर से अपने आप को निकाल कर अल्लाह तआला के हुक्म के मुताबिक ही तरफ डालें, क्योंकि हुक्म है कि और देखो, चलो फिरो और देखो कि हम पटियों पर गोश्त कैसे चढ़ाते हैं, यानी एनॉटमी पढ़ो और ये देखो कि हम बादल से बारिश कैसे बरसाते हैं। और बहुत सारी आयातें कसम से आयात रिपीट नहीं करूँगी, लेकिन तकरीबन तमाम वे जो हैं सब्जेक्ट उनके बारे में गौर कर करने का तरकीब करने का अल्लाह ताला ने हुक्म दिया है और हमें उसको करना चाहिए। और जो जो मौके उनके काम पर अमल करके तरकीब कर रही हैं वो आसमान पर है और अभी और पीछे Yeah.
simple Islamic studies के ऊपर research करें। Practically ये हम उस अदारे पर मकसद है उसको रिवाइव करने जा रहे हैं और माशाल्लाह डॉक्टर साहब की हमें मोहब्बत मिल गई जाहिर है कि उसे कहते हैं हमें मौत हो गई और हमें शुक्र है कि ये काम शुरू कर दिया। अभी डॉक्टर साहब सफाई की मिशन स्टेटमेंट है सफाई होम डिपार्टमेंट वापस ट्रांसफॉर्मेशन ट्रांसफॉर्मेशन के लिए ये मतलब जब मैं अपना बताता हूँ मैनेजमेंट अदारे में सबसे पहले बच्चियों में ला रहा था तो मैं थोड़ा सा घबराया था देखना क्या होगा। प्रैक्टिकली उन्होंने इतना अच्छा काम किया जो मेरा सबसे में शुरू हुआ था इस वक्त 600 बच्चियाँ हमारे इदारे में काम कर रही हैं और मेरा शुक्र है कि अभी बच्चे बताया कि वर्ल्ड कप ऊपर का था वोटिंग का और उसकी अवीडियो देखते हैं जिसमें 90% बच्चियाँ नीट की हमें वो बात बनाया था। इसलिए मैं तो कम अज़ कम इसमें फुली कन्विंस हूँ कि माशाल्लाह अभी आप देखें यूनिवर्सिटियों के भी एग्ज़ाम रिजल्ट आए हैं साइंस आपकी बच्चों के पास है तो मतलब है कि अगर आप उनको इस्तेमाल नहीं करते तो वो ज़ाहिर है ज़ाया हो जाएगी देखने जो हुआ ड्राइवर मैं इससे डीपली फोकस हूँ इन शाला जो चीज़ हम ये करने जा रहे हैं इसमें हमें रिजल्ट में हमारी बच्चियाँ सर्च करने जाएंगी स्टेट स्टडी सेंटर की तरफ से और हमारी पूरी टीम वो यहाँ बैठे हैं पूरी सपोर्टिव होगी इन शाला और हर तरीके से काफ़ी ऊपर रिसर्च के साथ हम चलेंगे जो प्रैक्टिकल होगा इसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन होगी तो इसमें इन शेम्बर साथियों को ये बताएंगे ये चीज़ इस्लाम ये कहता है और इसके ऊपर हम पूरी कोशिश करेंगे जस्ट रिसर्च जो है वो फाइनल में बड़ी है वो प्रैक्टिकल जाए लोग उसको इस्तेमाल करें समझेंगे वाकई ये असर टीम ले जाता है इसके ऊपर आगे बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ इसके साथ स्पेशली